So there is a bad news. Hello guys, welcome back to the Dreamy Sanya Vlogs and another part of honeymoon series. आज हम जा रहे हैं एलिफेंट बीच पे। बाकी के 4 पार्ट आपने नहीं देखे हनीमून सीरीज के तो ज़रूर देखिएगा, बहुत मज़ा आने वाला है। चलिए एक्टिविटीज़ के लिए चलते हैं। सो हम अभी गए थे रूम पे, थोड़ा सा सामान रह गया था वो लेना। अब जेट्टी पे जा रहे हैं टुवर्ड एलिफेंट्स बीच। यहाँ से बुक करके लेके जाना होता है कि आप वहाँ जाए कौन सा एक्टिविटी करेंगे। फिलहाल मान लीजिए आपने ए राइड बुक किया, ए इसमें 6 जन करके बैठते हैं, 6 जन बैठे तो 6 राइड कंप्लीट हो जाएगा। इसमें 6 जन बैठते हैं, 6 राइड, इसमें भी 6 जन बैठेगा तो 6 राइड कंप्लीट है, 12 राइड हो गया। 12 में से आपने 12 राइड बुक किया, 12 में से आपने 6 राइड कर लिया, 6 राइड आपने नहीं किया, 6 राइड का पैसा आपने फुल रिफंड मिल जाएगा, फुल रिफंड दिया जाएगा। जैसा सी प्लेन राइड में आप लोग दोनों बैठे हैं, बैठने के बाद हमारा पावर बोट से इसको टो करते हैं, टो करने पानी से 1 मीटर 2 मीटर हाइट में फ्लाई होता है। इसका 600 पर पर्सन है, पर राइड है। ये रॉकेट राइड है, बम्पिंग होगा, स्कटिंग होगा, हाई स्पीड है, इसका भी 600 पर पर्सन पर राइड है। ये अलग है, सब अलग अलग राइड है सर, सबके एक ही प्राइस है। ये बनाना राइड है, 400 रेंज के अंदर 3 राउंड कराएगा, शैलो वाटर में पलट देगा। पलटने से पहले आपसे पूछा जाएगा कौन पलटने की नहीं पलटना। इसका भी 600 पर पर्सन है, दोनों गाइड आपके साथ रहेगा, सभी राइड में लाइफ जैकेट पहने रहेगा। 600 पर पर्सन, पर सीट पर पर्सन 600 है पर राइड, सेम 600 है सर। हाँ, ये डिस्को राइड है। डिस्को राइड में जैसे आप 6 जन बैठे, बैठने का 400 रेंज के अंदर स्पिन होगा, ऐसा स्पिन होगा। इसका भी 600 पर पर्सन पर राइड है। ये जस्की राइड में जैसे आप सामने रहोगे, पीछे हमारा एक बंदा रहेगा, पहला राउंड आपको चलाकर दिखा देगा, सेकंड राउंड भी दिखा देगा, थर्ड राउंड खुद राइड कर सकते हो, लेकिन आपके साथ मेरा बंदा रहेगा, 1 बाय 1 राइड होगा। 600 पर पर्सन है। ये पैरासेलिंग है, पैरासेलिंग 100 मीटर ऊपर ले जाएगा, 3 मिनट का फ्लाई कराएगा। बोट राइड होगा 30 मिनट, बोट से फ्लाई होगा, बोट से ही आप होगा। इसका चार्जेबल है 3200 पर पर्सन है। इसका कैंसिल चार्ज करता है, टिकट लेने के बाद वहाँ जाएगा, कोई कारण से कैंसिल कर रहा है तो 1000 रुपीज़ पर पर्सन माइनस किया जाएगा, बाकी पैसा आपको दिया जाएगा। खाली कैंसिल चार्ज इसमें, बाकी सब में फुल रिफंडेबल है। आप यहाँ से नंबर ऑफ राइड कैरी कर लीजिए, वहाँ जगह चूज करके कर सकते हैं। और एक एक्टिविटी है रशियन क्रूज डॉल्फिन बोलते हैं इसको। ये रशियन क्रूज डॉल्फिन है, अपर डेक लोअर डेक 2 डेक रहता है। ये बोट है, ये अपर डेक लोअर डेक 2 डेक रहता है। अपर डेक से आपको लोअर डेक जैसे पहुंच जाए, इसकी चारों लग्जरी शॉप रहेगा, जैसा पीछे बैनर में देख रहे हैं। ये लग्जरी शॉप है, लग्जरी शॉप में आपको बैठने के बाद आपको मैग्नीफाइड ग्लास है। एक ग्लास के ऊपर से आप देख सकते हैं 20 फीट पानी के नीचे, 20 मीटर पानी के नीचे देख सकते हैं कौन सा कोरल है, कौन सा फिश है, हर चीज के बारे में आपको ब्रीफ किया जाएगा। ये कंप्लीट करने के बाद आपको दूसरा और एक बीच रह जाएगा, ये बीच पे इसमें कोरल्स वगैरह फिश वगैरह दिखाएगा। इसमें 10 मिनट 20 मिनट कवर करने के बाद आपका एलिफेंटा में फन राइड कराएगा हाई स्पीड में, सेम बोट से। ये सेम बोट से हम फन राइड कराएगा। एलिफेंट में फोटो वीडियो खुद कर सकते हो, मोबाइल बैग चश्मा वगैरह सब कुछ लेके जा सकते हैं, खाने का सामान खुद ले, कोई एज लिमिटेड नहीं है, कोई मेडिकल कंडीशन नहीं है, कोई बिकने का चांस। सो लास्ट क्लिप में आपने सुना कि वो हमें राइड्स के बारे में समझा रहे थे। पर राइड 600 रुपीज़ की थी एंड अलग अलग राइड आप बुक कर सकते हैं। जैसे हमने 6 राइड बुक की थी और वो आप वहीं बीच पे जाके डिसाइड कर सकते हैं कि आपको कौन कौन सी करनी है। अगर आपको कोई नहीं करनी, आपकी राइड्स बच गई हैं तो रिफ़ंड दे देते हैं। पर वहाँ इतनी राइड्स होती है, इतना मज़ा आता है कि कुछ नहीं बचता है वहाँ जाके। मतलब ये होता है कि हमारी राइड्स अगर बुक हैं तो हमें वहाँ लाइन में नहीं लगना पड़ेगा, ऑलरेडी हमारे पास बुकिंग है तो वहाँ जाते ही एंजॉय कर सकते हैं। ये है जो आप करेंगे, ये ऐसे पकड़ना। जेट स्काई तो एलिफेंट बीच पे आ चुके हैं और मैंने चेंज कर लिया है, शॉर्ट्स पहने हैं, वो स्कर्ट पहनी हुई थी तो आई वाज नॉट कंफर्टेबल इन एक्टिविटीज़। तो अब एक्टिविटीज़ करने वाले हैं और फ़ोन लॉकर रूम में रखने वाले हैं। फर्स्टली हम डीप सी स्नोरिंग कर रहे हैं, उसकी वीडियो वो बना के देंगे तो वो मैं पोस्ट कर दूँगी। पर बाकियों की क्या होगा आई डोंट नो, सो मैं बता रही हूँ, आने के बाद एक्सपीरियंस शेयर कर दूँगी। फ़िलहाल एन्जॉय करना है तो मैं जा रही हूँ फ़ोन लॉकर में रख के, आने के बाद मिलती हूँ।
सो ये है हमारा डीप सी स्नोरिंग का एक्सपीरियंस। स्कूबा से ये अलग है बहुत मामलों में। मतलब स्कूबा में आपको क्या होता है, डायरेक्ट नीचे लेके जाते हैं। इसमें आपको नीचे नहीं लेके जाते, इसमें आपको एक मास्क डलवाया जाता है जिसमें मैग्नीफाइंग ग्लास लगा होता है। उससे आपको लगेगा कि आप बहुत डीप हैं, पर आप डीप नहीं होंगे। इसमें आपको हेल्थ इश्यूज़ का कुछ भी नहीं है, कोई भी इसे कर सकता है। स्कूबा में हेल्थ इश्यूज़ काफ़ी मैटर करते हैं, आपका फ़िट होना बहुत ज़रूरी है। एंड इसमें आप बातें भी कर सकते हैं, बोल सकते हैं। स्कूबा में आप बोल नहीं सकते हैं। और स्कूबा थी 5500 की और ये थी आई थिंक 1000 और 1100 की। सो मैं तो डेफिनेटली सजेस्ट करूँगी कि आपको डीप सी स्नोरिंग करना चाहिए। और स्कूबा अगर आपका मन करे तो करें, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं, क्योंकि जो जो चीज़ें हमें स्कूबा में दिखाई जाती हैं उतनी नहीं कहूँगी, पर काफ़ी हद तक इसमें भी दिखा दी जाती हैं। नीमो भी मैंने देखी थी, पर रिकॉर्ड नहीं है वो। एक बार मुझे नीमो भी दिखाई गई थी। स्कूबा में बहुत ज़्यादा नीमो देखने को मिलती हैं। मुझे यही था, मैंने स्कूबा नहीं की थी पर मुझे नीमो देखनी थी। सो वो सपना यहाँ पूरा हो गया था। डीप सी स्नोरिंग में मैंने नीमो देख ली थी एंड मैंने बहुत फ़न किया, बहुत ज़्यादा फ़न किया। मेरे हाथ आप देख सकते हैं, हाथों की मूवमेंट, बहुत मज़ा आ रहा है। मैं फ़िशेस को टच करने का ट्राई कर रही हूँ। मतलब आपको स्विमिंग वगैरह किसी चीज़ की कोई नीड नहीं है, आपके साथ गाइड रहता है, वो बहुत अच्छे से एंजॉय कराते हैं। बड़ा ही मस्त एक्सपीरियंस कहूँगी। स्कूबा मैंने नहीं किया तो मैं जज नहीं कर सकती हूँ, बट डीप सी स्नोरिंग इज़ 10 on 10। फुल फन था ये। तो हम डीप सी स्नोरिंग भी कर आए हैं। कैसा था एक्सपीरियंस? एक नंबर, बहुत मस्त था। उसके बाद हमने बनाना राइड ली और एक और ली थी, मज़ा ही आ गया। मेरी तो आंखें ही नहीं खुल रही थी क्योंकि पानी जा रहा था ना, पर बहुत मज़ा आया। वो हमारी एक राइड रह गई है जो कि है जेट स्काई, वो करते हैं, देख लीजिएगा आप। एलिफेंट बीच का एक्सपीरियंस कैसा है आपका? ऑसम, सबसे अच्छा मेमोरेबल डे आई थिंक यही रहने वाला है। हाँ, और अभी हम देखेंगे राधानगर चले जाएंगे शाम को सनसेट देखने, अगर हम पहुंच गए तो। सो अब खा भी लिया है, चेंज भी कर लिया है। टाइम हो गया है 3:15 का और 3 बजे का। 3 बजे यहाँ पे एक्टिविटीज़ बंद हो जाती है एलिफेंट बीच पे, क्योंकि यहाँ कोई रहता नहीं है, ये जंगल एरिया है। बस एक्टिविटीज़ होती हैं। 4 बजे तक ये बीच खाली हो जाएगी। तो सारी एक्टिविटीज़ अब बंद हो चुकी हैं। एंड बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस रहा, बहुत मज़ा आया। ऑसम एक्सपीरियंस, मज़ा आ गया। अब चलते हैं वापस हमारे, कहाँ थे हम, हैवलॉक। फिर देखते हैं हम राधानगर बीच जहाँ हम कल गए थे, वहाँ हम शायद सनसेट देखने जाएंगे। लेट्स सी। यहीं पे हमने अपनी स्कूटी खड़ी की हुई थी। सो अब स्कूटी लेके होटल चलते हैं, थोड़ा सा रेस्ट, उसके बाद हम राधानगर जाएंगे। ये अगेन स्कूटी पे ही शूट है, क्योंकि हम रूम में आ गए थे और फटाफट रेडी हुए हैं, क्योंकि हमें सनसेट पे फ़ोटोज़ करानी है वही राधानगर बीच पे। पर आई थिंक हम लेट हो गए हैं, बट स्टिल रेडी होके चल दिए हैं। अगर फोटोज़ क्लिक हुई तो सो ये है
हैवलॉक का सनसेट व्यू विच इज़ वेरी वेरी ब्यूटीफुल। एक तरफ वेव्स आ रही हैं, सनसेट, एंड ये पानी की आवाज़ इतनी ब्यूटीफुल लग रही है। सो वेरी वेरी हैप्पी। पर फ़ोटोशूट नहीं हो पाया तो हमने खुद फ़ोन में 1-2 फ़ोटोज़ ले लिए हैं। देखते हैं कपल फ़ोटोज़ हो पाती हैं या नहीं, अदरवाइज़ ये मेकअप और ड्रेस वेस्ट हो जाएगी। डन विद द फोटोज, नाउ टाइम टू हैव सम डिनर, क्योंकि रेडी हुआ है तो डिनर तो बनता है। यस बिल्कुल। तो आज डिनर बाहर करने वाले हैं, होटल में नहीं करेंगे। कल का एक्सपीरियंस बिल्कुल अच्छा नहीं था। कल बड़ा होगी, लेकिन ब्रेकफास्ट अच्छा था फिर से। ब्रेकफास्ट और लंच अच्छा है और डिनर बिल्कुल अच्छा नहीं है। तो हम आज डिनर बाहर करने वाले हैं। कल भी हमने पता किया था पर हम टायर्ड थे, तो हमने सोचा कि होटल में ही कर लेते हैं। तो आज वहाँ का ट्राई करते हैं जहाँ कल पता किया था, वीगन लाइफ। सो देयर इज़ अ बैड न्यूज़ फॉर मी तो, क्योंकि कुछ फ़ोटोज़ कुछ वीडियोज़ जो मतलब व्लॉग की थी, मेरे फ़ोन का स्पेस भर गया था तो मैंने कृष्णा के फ़ोन में रिकॉर्ड की थी। एंड हम जब राधा नगर बीच पे गए थे, वहाँ पे कृष्णा ने फ़ोटोज़ क्लिक करने के लिए सैंड में फ़ोन रखा था, तो स्पीकर में सैंड चली गई और अब वो आवाज़ इतनी फटी हुई आ रही है। आई डोंट नो कैसे व्लॉग्स आप तक आने वाले हैं, बट मेहनत तो कर रखी है। सो आप देख लीजिएगा कि आपको कैसे लग रहे हैं। कोशिश करूँगी वहाँ वॉइस ओवर कर दूँ, पर रियली मूड अपसेट हो गया। ऐसा नहीं होना चाहिए था, मुझे ही चेक कर लेनी चाहिए थी एक आधी वीडियो, पर अब कुछ नहीं हो सकता। सो जैसे भी व्लॉग आए प्लीज़ प्यार दीजिएगा। अब फ़िलहाल हम डिनर के लिए जा रहे हैं, थोड़ा सा मूड को चीयर अप कर रहे हैं, क्योंकि ये चीज़ें होती रहती हैं। इट्स ओके, अभी तो भड़क नहीं है।